अरे इसकी भैंस की टांग, आज तो घर पे जाके मैं अपने चिंटू को सरप्राइज दूंगा। अरे इसकी माँ की आंख मारूं, चिंटू तो रोड पे डस्टबिन का गंदा खाना खा रहा है। आप आ गए पापा। चिंटू बेटा तुम गंदा खाना क्यों खा रहे हो? अरे पापा आपके जाने के बाद सौतेली माँ ने मुझे घर से निकाल दिया। चलो बेटा अभी उसकी मैया का सैया करता हूँ। अरे कालू बेबी कितना मजा आ रहा है ना। अबे कालू आज मैं मारकर तुम्हारा भरता बना दूंगा। अरे दोस्तों जल्दी से आओ, आज आर्मी वाले ने मेरी पिटाई की है। अरे दोस्तों जल्दी चलाओ, आज आर्मी वाले की खैर नहीं, आज तो तुम्हारा खैर नहीं, तुमने मेरे बॉस को मारा है ना। अरे पापा उठ जाओ ना, आपको क्या हो गया? रुक जा बेटा अभी मैं अपने दोस्त को बुला रहा हूँ। अरे दोस्तों जल्दी से आओ, एक गैंगस्टर ने मुझ पर हमला कर दिया है। ओके सर हम पहुँच रहे हैं। आज तो उन गैंगस्टर का खैर नहीं। अरे बाप रे बाप इतनी बड़ी आर्मी, आज तो हम लोगों का खैर नहीं। चल बे कालू अब जेल में बैठकर चक्की पीसना क्यों? चिंटू बेटा अब तो तुम खुश हो ना? हाँ